आह दोस्तों ये नायरों का बहुत ज़्यादा पावरफुल है। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अभिषेक। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज मैं आपके लिए काफ़ी कमाल की वीडियो लेके आया हूं। इस वीडियो में बनाने वाले इस पावरफुल गियरबॉक्स को। दोस्तों इस वीडियो हम गियरबॉक्स को बनाएंगे और इससे जो अगली वीडियो आनी है उसमें आपको एक कंप्लीट आरसी का बना के दिखाने वाला हूं इस गियरबॉक्स से। तो उस वीडियो को देखने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपको उस वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और दोस्तों आप देख सकते हैं वीडियो की जो क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो चुकी है पहले के मुकाबले। और दोस्तों इस वीडियो की जो एडिटिंग है उसमें मैंने काफ़ी ज़्यादा मेहनत की है ताकि आप बोर ना हो। आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगे। अगर अच्छा लगे प्लीज़ एक लाइक जरूर कर देना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपकी वीडियो कैसा लग रहा है, ताकि मैं फ्यूचर में इसी टाइप से वीडियो लेकर आता रहूँ। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो करते हैं स्टार्ट। चलिए दोस्तों देख लेते हैं हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है और वो आपको कहाँ से मिलेंगे। दोस्तों ये रहे हमारे प्लास्टिक गियर्स, ये आपको अमेज़ॉन पर मिल जाएंगे, आप वहाँ से इनको बाय कर सकते हो। इनका दोस्तों 4 गियर्स का सेट आता है, आप देख सकते हो। ये रहे हमारे 4 गियर्स। अब दोस्तों गियरबॉक्स की बॉडी बनाएंगे इस पीवीसी शीट से। ये दोस्तों मैंने पीवीसी पाइप में से निकाली है। इसके रिलेटेड दोस्तों यूट्यूब पर काफ़ी सारी वीडियोस अपलोडेड है, आप वहाँ से इसको देख सकते हो। और दोस्तों ये 110 mm के रबड़ व्हील्स, ये भी आपको अमेज़ॉन पर मिल जाएंगे, पर दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं तो इन्हें हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता है। सो डोंट बी सैड यार, मैं आपको इसका बेस्ट ऑल्टरनेटिव बताता हूँ। दोस्तों बच्चों की जो साइकिल आती है उसके आसपास जो छोटे व्हील्स लगे होते हैं दोस्तों बैलेंस करने के लिए, आप उनका यूज़ कर सकते हो। और उसका काफ़ी ज़्यादा मजबूत भी होते हैं और आपकी आरसी कार उससे बेस्ट बनेगी। और दोस्तों ये है 8 mm की रॉड, ये हमारी आरसी कार में एक्स्ट्रा का काम करेगी। ये मैंने हार्डवेयर शॉप से ली है। और दोस्तों ये 6 mm की होलो ट्यूब, ये जो हमारा रेडियो आता है उसके एंटीना में से निकाली है। और आपको कुछ बेरिंग्स की भी ज़रूरत पड़ने वाली है। अब बारी है दोस्तों मोटर की। यहाँ पर दोस्तों हम सेल्फ मोटर का यूज़ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हमारी जो आरसी कार दोस्तों काफ़ी बड़ी होने वाली है, तो जो सेल्फ मोटर है उसका लोड नहीं उठा पाएगी। तो उसकी जगह दोस्तों हम स्टार्टर मोटर का यूज़ करेंगे। अब आप में से काफ़ी सारे कमेंट करें कि जो मोटर ये लॉन्ग रन के लिए नहीं बनी होती। जी हाँ दोस्तों, ये लॉन्ग रन के लिए नहीं बनी होती, पर दोस्तों मैंने इस मोटर की रिवाइंडिंग करी हुई है। आपको देखना है दोस्तों, आप इस आई बटन में क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हो। अब दोस्तों ये जो मोटर है इसकी स्पीड भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है और इसका जो टॉर्क है वो भी काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो चुका है। अब हम इस मोटर का यूज़ कर सकते हैं। सो लेट्स बिल्ड इट। अब दोस्तों ये जो रॉड दिख रही है आपको, ये हमें इस गियर पे यहाँ पर लगानी है। तो उसमें प्रॉब्लम ये है कि ये जो होल है दोस्तों ये 6 mm का है और जो हमारी रॉड है ये दोस्तों 8 mm की है। तो हमें दोस्तों यहाँ पर एक 8 mm का होल करना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों हम होल कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने इसमें होल कर लिया है। अब हमें इस रॉड पे इसको स्टिक कर लेंगे। दोस्तों हमें इसको सेंटर में स्टिक नहीं करना है, हमें इसको एक कोने पे स्टिक करना है कुछ इस तरह से। अब हम यहाँ पर सुपर ग्लू डाल देंगे ताकि ये यहाँ पर स्टिक हो सके। अब हमें 2 बेरिंग्स चाहिए होगी। इसका जो इनर डायमीटर है वो है 8 mm का और इसका जो आउटर डायमीटर दोस्तों वो 22 mm का है। अब हमें इन बेरिंग्स को यहाँ पर स्टिक करना है। दोस्तों डायरेक्ट हम इसको स्टिक नहीं कर सकते, क्योंकि इसका जो सरफेस एरिया है वो काफ़ी कम है। उसके लिए यहाँ पर मैं आपको एक बेस्ट जुगाड़ बताता हूँ। आपको दोस्तों 22 mm का पीवीसी पाइप चाहिए होगा। अब हमें इसके 2 रिंग्स कट कर लेने हैं। ये जो बेरिंग दिख रहे हैं दोस्तों इसके साइज़ के हिसाब से। तो चलिए दोस्तों हम इसके रिंग्स कट कर लेते हैं।
अब दोस्तों हम इन पार्ट्स को कुछ इस तरह से असेंबल कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने इस बैरिंग को सुपर ग्लू से स्टिक कर लिया। आप देख सकते हो ये काफ़ी फ्रीली वर्क कर रहा है। अब हम इस पार्ट को यहाँ से निकाल देंगे। अब दोस्तों हम फिट करेंगे सेकेंड वाले गियर को। फाइनल दोस्तों हमारा गियरबॉक्स हो गया रेडी। तो चलिए दोस्तों इसको टेस्ट करते हैं। दोस्तों मैं इस गियरबॉक्स को पावर दूंगा 24 वोल्ट बैटरी से, क्योंकि हमारी जो आरसी कार है वो 24 वोल्ट पे ही ऑपरेट होने वाली है। ये रही दोस्तों हमारी 24 वोल्ट की बैटरी और ये रहा हमारा स्पीड कंट्रोलर। मैं फटाफट से इसकी वायरिंग कर लेता हूँ। करते हैं स्टार्ट।
दोस्तों ये नहीं रुका, बहुत ज़्यादा पावरफुल है। दोस्तों हमारा गियरबॉक्स काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही है। और दोस्तों ये यहाँ से ये जॉइंट निकल नहीं जाए उसके लिए यहाँ पर मैंने एम सील लगा दिया, आप देख सकते हो। अब दोस्तों ये गियरबॉक्स यहाँ से स्लिप नहीं होगा। इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।